हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स देखिए, आज एक सिटी लाइफ गाड़ी आया है। तो इसका इस मोटर से साउंड हो रहा है, ठीक है। तो पहले मैं दिखा चुका हूँ तेरा मोटर्स का। तो आज एक इस गाड़ी का मोटर का मतलब साउंड आ रहा है, ठीक है। तो देखिए, आप लोगों को चला के दिखा रहा हूँ कैसे साउंड है। तो इस मोटर का साउंड है। तो पिछला भी वीडियो में मैं दिखाया कि इस सैफ्ट और बियरिंग चेंज किया था। तो इस गाड़ी का भी ऐसा ही है, सैफ्ट और बियरिंग चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। ये है देखिए 1100 वाट का मोटर। ये देखिए 1100 वाट का मोटर है। तो चलिए इसको खोल के आप लोग को दिखाते हैं क्या क्या प्रॉब्लम है। और तो इसको ठीक करके इसका साउंड भी आपको वीडियो करके दिखाएंगे। पूरा वीडियो पे बने रहिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, तेल भी निकल रहा है इससे, ऑयल निकल रहा है। ऑयल भी चला गया है इसमें। तो इसको वॉश करना पड़ेगा, उसके बाद सैफ बेयरिंग चेंज होगा, ठीक है। तो चलिए एक एक करके दिखाता हूँ आपको। तो फंस जाएगा। अरे ऊपर वाला दे रहा है, हम लोग ले रहे हैं। बस सही होगा भाई बापू। तो भाई आए भाई आए नहीं, बेटा होने का क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका सैफ्ट बियरिंग और पीछे का जो बियरिंग है दोनों चेंज होगा, ठीक है। इसके सामने का जो बियरिंग है पूरा साउंड हो रहा है, आप देख चुके होंगे। देखिए कितना हिल रहा है और कितना साउंड हो रहा है। तो इसको चेंज कर देना पड़ेगा, जब आपके पास आएगा चेंज कर दीजिए। तो देखिए ये पर सैफ्ट बियरिंग चेंज कर दीजिए हम। ये देखिए सैफ्ट बियरिंग चेंज कर दिया, इसे साउंड नहीं आ रहा है। ये नया डाल दिए सैफ्ट, ठीक है। और ये देखिए पूरा स्मूथ घूम रहा है। और देखिए पुराना वाला जो सैप बियरिंग है वो देखिए कितना कैसे आवाज़ हो रहा है। मतलब ये सब बियरिंग ख़राब है और सैप भी चेंज कर दीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए, आज का मौसम देखिए, बारिश हो रहा है। देखिए बाहर में देखिए कितना बारिश हो रहा है, ठीक है। और हम लोग कैसे काम कर रहे हैं देखिए। तो ये देखिए हमारा हेल्पर है, ठीक है। और इस गाड़ी में ऐसे काम कर रहे हैं। वहाँ पर एक कस्टमर है, माथा खाता है मेरा, ठीक है। इसका गाड़ी बंद हो गया है। और ये देखिए बारिश में ऐसे करके तिरपल खटा के हम लोग काम कर रहे हैं। तो देखिए इस मोटर को हम रिपेयर कर दिए, इसका सैप बेयरिंग भी चेंज कर दिए, इसको वॉश भी कर दिए। तो पहले जो साउंड आ रहा था, तो अब आपको घुमा के दिखाएंगे कि इसका साउंड कैसे हो गया। देखिए, तो हेल्पर जी प्लीज़ पिकअप दो। तो देखिए इसके मोटर का साउंड देखिए, फुल पिकअप देखिए, पूरा साउंड चेंज हो गया, पूरा एकदम साउंड पूरा स्मूथ हो गया, ठीक है। तो इस गाड़ी का प्रॉब्लम ख़त्म कर दिया। तो आपके पास अगर ये प्रॉब्लम आया तो ऐसे करके ठीक कर देना, ठीक है। सैप बेयरिंग चेंज कर दीजिएगा, क्योंकि बियरिंग सीट चेंज करने से तब भी साउंड होगा, क्योंकि सैप का पीछे जो होता है वो यहाँ पर घिस जाता है। तो सैप बेयरिंग चेंज कर दीजिएगा। और इसमें ऑयल घुसा था इसलिए वॉश कर दिया। तो फ्रेंड्स वीडियो का अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।